तो अभी देख सकते हो हम लोग पहुंच चुके कुछ चीज़ वाले जगह पे, और यहाँ से ना सनसेट इतना खूबसूरत लग रहा है। और अभी देख सकते हो हम लोगों का 3 बाइक RC200 और ड्यूक 250 बेसिक्स, और इधर है R15 V4M। देख सकते हो भाई यहाँ पे ना कांटे जो है तो ना ये चुभ गए भाई, देख सकते हो ब्लड भी निकल रहा है। और यहाँ से हम लोग जाएंगे सीधा सीधा जाके पलट। बड़ा हरामी हो बेटा। देखो मैंने बोला था ना पलट बोलूंगा और पलट जाएगा। ठीक है, बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो फाइनली तुम्हारे भाई आ चुके एक नए वाले ब्लॉग में, और आई होप आपसे भी अच्छे होंगे। ठीक है, तो होना भी चाहिए। एक्चुअली बहुत दिन हो चुके हैं, एक भी ब्लॉग मतलब मैंने शूट नहीं किया। तो एक्चुअली अभी आ रहा है सानी, तो सानी आने के बाद यहाँ से हम लोग निकलेंगे। तो देखते हो आज कहाँ पे जा सकते हैं। ठीक है, तो अलग मतलब अलग वाले रोड पे जाएंगे। ठीक है, तो अभी मैं हूँ इस वाले जगह पे। तो आप लोगों को पता ही है, ये है जिम के पास, और हम लोग हर शाम को यहाँ पे आते हैं। ठीक है, और कमेंट पे ये बात ज़रूर बताना कि आप लोग कहाँ से हो, मतलब कौन से स्टेट से हो। ठीक है, तो मैं सबका कमेंट देखूंगा और रिप्लाई भी करूंगा, तो कमेंट ज़रूर करना। ठीक है, तो अभी इधर से निकलते हैं। तुम्हारा भाई निकल चुके हैं इस वाले जगह से, और हमारे साथ है सानी। तो अभी हम लोग जा रहे हैं चंपावर की तरफ। ठीक है, तो हम लोग का जो प्लान हुआ ना तो चंपावर की तरफ है। तो अभी देखता हूँ कहाँ पे जा सकता हूँ। तो बहुत दिन हो चुके हैं, एक भी ब्लॉग मतलब मैंने शूट नहीं किया। ठीक है, तो कुछ प्रॉब्लम था, इस वजह से मैंने ब्लॉग शूट कर नहीं पाया। तो अभी इधर से निकलते हैं। और एक्चुअली मेरा जो गला है ना वो ठंड की वजह से थोड़ा ख़राब हो चुका है, और इस वजह से ना भाई थोड़ा बोलने में प्रॉब्लम हो रहा है। तो अभी हम लोग को जाना सीधा, और सानी को पता है कौन से रोड से आज हम लोग को लेके जाएगा। ठीक है, तो भाई मेरा बाइक का जो चेन है ना 2-3 दिन में मतलब ठीक कर लूँगा। अगरतला जाने का जो प्लान है हो चुका है, और सानी भी अपना बाइक का जो सर्विसिंग है ना सर्विसिंग कर लेगा। ठीक है, उसके बाद हम लोग इधर से निकलेंगे। तो उसके बाद अपना बाइक का जो चेन है ना वो भी ठीक कर लूँगा, और व्हीली मारने का मतलब फिर से मतलब व्हीली मारूंगा। तो देखता हूँ क्या होता है भाई। अभी तो चेन जो है ना भाई इतना आवाज़ करता है जब खींचता हूँ। एक्चुअली हम लोग के साथ एक R15 V4M जो सामने है, और हमारे साथ है सानी के साथ है सुमित, और मैं भाई सोलो राइड कर रहा हूँ अभी। फाइनली हम लोग पहुँच गए कुछ इस वाले जगह पे, मतलब सुनातला के पास। और इस जगह का जो नाम है ना भाई सुनातला है, जो कुछ बंदे ये वाला नाम सुन के ना भाई उनका कुछ गलत फहमी ना हो। तो इस जगह का जो नाम है ना, इस जगह का नाम है सुनातला। भाई क्या नाम है भाई तो ये देखो भाई, एक्चुअली मेरा बाइक जब खींचता हूँ ना तो सामने का जो टीथ है ना, मतलब वो जो स्पोकर होता है उसका मतलब पूरा घींच चुका है, और अपना जो चेन है ना उसका ग्रिप छोड़ देता है। उसकी वजह से ना भाई बहुत ही आवाज़ आता है जब मैं 80 के ऊपर ले जाता हूँ 6 गियर पे। भाई ये इतना स्पीड पे भाई 6 गियर पे चलाने का कोई मतलब ही नहीं यार। मतलब अभी देखना खींचते ही भाई अपना जो चेन का जो साउंड है ना भाई, ये देखो भाई। बहुत दिन हो चुके हैं ऐसे भी ब्लॉग नहीं आया। ठीक है, और अभी थोड़ा खींचने में अच्छा भी लग रहा है। एक्चुअली भाई क्या बताओ यार, जब भी मतलब 5 गियर पे ना 70 के प्लस मतलब चले जाते ना उस टाइम ना भाई मेरा जो चेंज पॉकेट है ना इतना आवाज़ आता है ना भाई, क्या बताओ यार। इसको जल्दी से अगर चेंज नहीं किया ना भाई। तो अभी सानी किस तरफ जाएगा भाई मुझे तो पता नहीं यार, ये कहाँ से हम लोग को लेके जाएगा। वो ये देखो, तो अभी हम लोग आ चुके हैं चेबरी, और ये वाला रोड आप लोगों को पता ही है जो भी मतलब मेरा ब्लॉग देखते हैं। और आप लोग कहाँ से हो भाई एक कमेंट करते हैं ना, ठीक है, कौन से स्टेट से हो। तो अभी शायद हम लोग जाएंगे लेफ्ट की तरफ। हाँ लेफ्ट की तरफ, यहाँ से पिछले बार भी गया था, और अभी पता नहीं सानी ने वाला कि दूसरे रास्ते से लेके जाएगा भाई। ये इसने तो ये वाला रोड से हम लोगों को लेके आ गए। तो फाइनली हम लोग पहुँच चुके कुछ इस वाले जगह पे, और आप लोग को पता ही है ये वाला जो रोड है भाई। मुझे ना खींचने में थोड़ा शर्म महसूस हो रहा है भाई अपना चेन की वजह से भाई। अगर ज़्यादा खींच दूंगा ना तो इसका जो चेन पॉकेट है ना इतना आवाज़ आएगा ना भाई, कैसे आवाज़ आता है भाई थोड़ा। ये मैं आप लोगों को थोड़ा ट्रेलर दिखाता हूँ। ठीक है, ये देखो, तो यहाँ पे शायद कुछ होगा यार, पुलिस वगैरह है क्या हुआ पता नहीं, बट शायद थोड़ा प्रोग्राम होगा यहाँ पे, कुछ ऐसा ही होगा। देख सकते हो चारों तरफ भाई पुलिस ही पुलिस है। यहाँ पे तो फायर सर्विस का कार भी है भाई। इतना सब गाड़ियाँ, पता नहीं क्या हुआ इधर, मतलब कि ऐसा शायद तो प्रोग्राम होगा या कुछ नया मतलब पता नहीं। अभी तो इलेक्शन का टाइम है, कुछ भी हो सकता है। तो हमको इससे कोई मतलब नहीं, हम लोग चलते हैं इस तरफ। तो अभी हम लोग जाएंगे थोड़ा राइट की तरफ, बट हम लोग गए थे इधर सीधा। ठीक है, और इस वाले रोड से हम लोग कभी भी नहीं गए। तो अभी देखता हूँ ये वाला जो रोड है ना कहाँ पे चलता है, और यहाँ पे एक छोटा सा ब्रिज है। तो इस वाले रोड से मैं कभी भी नहीं गया। तो अभी देखता हूँ कहाँ पे जाता है ये वाला जो रोड है ना, कुछ नया मिलेगा, नया जगह है। तो देखता हूँ
ओहो, तो ये वाला जो रोड है ना, ये इस तरह मतलब पूरा एडीसी एरिया है। और अभी ये वाला जो रोड है कहाँ से जाके निकलेगा ये तो मुझे पता नहीं, तो जहाँ से भी निकलेगा तो निकलेगा। तो अभी इधर से निकलते हैं। ये देखो मेरा जो चेन स्पोकेट है ना भाई, कितना आवाज़ कर रहा है भाई। और इस जगह पे ना इतना अंधेरा अंधेरा फील हो रहा है ना भाई, क्या बताओ यार। देख सकते हो चारों तरफ सिर्फ पैर ही पैर है। और तो इस लेफ्ट की तरफ भी एक रोड है और राइट की तरफ भी एक रोड है। तो हम लोग जाएंगे थोड़ा इस वाले रोड से। तो ये देख सकते हो भाई, कितना पतला सा एक रोड है भाई। इस पे चलाने का तो मजा ही कुछ अलग है। तो अभी हम लोग को जाना है सीधा, और राइट की तरफ भी एक रोड जाता है। तो ये वाला रोड पता नहीं कहाँ पे जाएगा। तो इस वाले रोड पे ना भाई सिर्फ चारों तरफ भाई जंगल ही जंगल है भाई। तो आप लोगों ने बहुत बार सिर्फ वो वाला रोड पे ही ब्लॉग दिया होगा। तो इस वाले रोड पे हम लोग जब आते हैं ना भाई, बहुत ही अच्छा लगता है भाई। ऐसे रोड पे जब हम लोग राइड करते हैं तो इस पे आप लोग थोड़ा राश नहीं चला सकते हो, मतलब ज़्यादा स्पीड पे नहीं चला सकते हो। तो थोड़ा धीरे धीरे चलाना पड़ेगा ऐसे वाले रोड पे, ठीक है। तो हम लोग भी चलते हैं धीरे धीरे, है ना। तो ये जो रोड है ना, तो अभी थोड़ा थोड़ा खराब हो चुका है मतलब इस साइड पे। तो देख सकते हो उस साइड थोड़ा रोड अच्छा था, बस इस तरफ ना भाई रोड थोड़ा, ओहो। तो अभी ये जाएगा इस तरफ। अभी सानी को मुझे तो पता नहीं यार, सानी आप मुझे आज कहाँ पे ले जा रहा है। तो इस वाले रोड पे ना अगर आप लोग कमेंट करोगे तो दूसरी बार आऊँगा कभी। तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है ये वाला जो रोड है ना। आप लोग ना जब भी एक नए वाला रोड पे जाओगे ना, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। और अगर एक बार पहले भी जा चुके तो उसके बाद ऐसे रोड पे जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। और अभी तो ये वाला जो रोड है ना भाई, अभी और भी ख़राब सा रोड है भाई। एक्चुअली हम लोग जब खुआई से इधर आ रहे थे तो उस टाइम हमारे साथ ये भाई भी आ चुका था हमारे साथ। तो भाई को भी एक साथ राइड करने का मन था, तो हमारे साथ आ चुका है। तो चलते हैं एक साथ। ओ भाई यार, पैर में कुछ लगा है यार। ओहो ना भाई। तो अभी देख सकते हो भाई, यहाँ पे ना कांटे जो है तो ना ये चुभ गए भाई। देख सकते हो ब्लड भी निकल रहा है। तो एक्चुअली मेरे पैर में ना भाई, वो जो सामने जो कार के पास थोड़ा झाड़िया था ना, तो मेरे पैर में ना भाई थोड़ा कांटे चुभ गए थे। तो अभी ब्लड भी निकल रहे हैं। और इस तरह से ना यहाँ का जो नज़र है ना, व्यू है ना भाई, आप लोग देख सकते हो कितना खूबसूरत लग रहा है। तो अभी देख सकते हो हम लोग पहुँच चुके कुछ चीज़ वाले जगह पे, और यहाँ से ना सनसेट इतना खूबसूरत लग रहा है। और अभी देख सकते हो हम लोगों का 3 बाइक RC 200 और ड्यूक 250 बेसिक्स, और इधर है R15 V4M। तो इधर हम लोग थोड़ा फोटोशूट कर लेते हैं। और यहाँ से देख सकते हो भाई कितना खूबसूरत लग रहा है भाई। तो अभी हम लोग इधर से निकलते हैं थोड़ा सामने की तरफ, और यहाँ से ना भाई हम लोग जाएंगे और भी शायद 20 से 25 किलोमीटर तो होगा, ठीक है। तो आज ना भाई इतना अंदर आ चुके हैं ना हम लोग। और ये वाला जो रोड है ना भाई, आज ना ऑफ रोडिंग भी हो रहा है भाई अच्छी तरह से। वो देख, ये कोई रोड है भाई। हाँ, तो मुझे तो लगता है भाई आज ना राइड करते करते पूरा अंधेरा हो जाएगा भाई। अंधेरा में ना, तो जब अंधेरा हो जाएगा उस टाइम आप लोगों को इतना अच्छे से नहीं देगा। और ये वाला रोड जो है ना भाई, अपना हालत ख़राब कर देगा। तो हम लोग भी ऑफ रोडिंग कर सकते भाई। R15 V4M जो है ना हमारे साथ, मतलब खुआई में हम लोग को देखा, उसके बाद शायद भाई का भी मतलब हमारे साथ राइड करने का मन था।
तो हमारे साथ आ चुका है। तो उसको पता नहीं था कि ऐसे रोड पे भी हम लोग आ सकते हैं, तो उसे लगा था हम लोग जाएंगे थोड़ा कल्याणपुर के तरफ या कुछ उधर, तो उसको बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि हम लोग इस वाले रोड से आएंगे। और मुझे खुद नहीं पता भाई, इस वाले रोड से मैं पहली बार आ रहा हूँ। वो सानी को पता है, वो तो अंदर मतलब जितना ज़्यादा अंदर जाओगे ना वो हर रोड उसको पता है भाई। तो सानी ने मुझे बोला कि आज तुझे ऐसे रोड से लेके जाऊँगा कि तू ज़िंदगी में कभी भी नहीं गया। तो आज देख लो भाई क्या रोड है भाई, उसको भाई नमस्ते करते हैं मैं। तो इधर से अगर कोई शेर वेर आ गया ना भाई अपने को खा लेगा भाई। तो भाई देख सकते हो भाई, यहाँ पे ना भाई अगर अकेले अकेले आओगे ना भाई डर जाओगे भाई कैसा ऐसा लगता है भूतिया जगह है भाई। और ये वाला जो रोड है ना भाई, देखो भाई देखो देखो, ये रोड है या कुछ और ही है भाई। तो ये हम लोग कौन से दुनिया में आ गए भाई। तो ये देखो सानी का जो पीछे का जो मडगार्ड है ना वो तो नहीं है ना, तो इस वजह से वो जा रहे हैं ऊपर की तरफ से। एक्चुअली मुझे कोई टेंशन नहीं, मेरा मडगार्ड है तो पीछे कोई मिट्टी विट्टी नहीं गिरेगा, तो इस वजह से सानी को जाना पड़ा घूम के। वाह वाह स्वाहा। तो यहाँ से देख सकते हो भाई, यहाँ पे रोड ही नहीं है भाई लेफ्ट साइड में। अगर कोई रात में ना ज़्यादा स्पीड में आएगा ना इस वाले रोड से डायरेक्ट नीचे चला जाएगा यहाँ से। तो यहाँ से साइड से एक छोटा सा नदी भी है। तो अभी हम लोग पहुँच चुके कुछ इस वाले जगह पे, और यहाँ से देख सकते हो भाई सब कुछ भी नहीं है यहाँ पे। क्या देखोगे आप लोग, मुझे लगा था आप लोग को थोड़ा लद्दाख जैसा फील कराऊंगा, बट यहाँ तो भाई साहब क्या लद्दाख तो क्या भाई, उसका कुछ भी नहीं है। छोटा सा एक पहाड़ तो होना चाहिए था भाई। ये त्रिपुरा है ब्रो, त्रिपुरा। यहाँ पे जंगल ही ज़्यादा है, जंगल। ओनली रबर का बागान मिलेगा आप लोग को ज़्यादा। तो यहाँ से हम लोग जाएंगे सीधा सीधा जाके पलट। मैंने बोला था ना पलट बोलूँगा और पलट जाएगा। और यार अपने को भाई तजुर्बा है इसमें। तो रात को ना भाई चला के भाई बाइक का जो मज़ा है ना भाई कुछ अलग ही लेवल है। और ऊपर से ना भाई अभी ठंड भी पड़ रहा है भाई। तो अभी आपने को जाना है पहले घर पे, उसके बाद अपना जो जैकेट है उसको पहनूंगा भाई। बहुत ही ज़्यादा ठंड लग रहा है भाई, क्या बात हो यार। और हमारे नॉर्थ ईस्ट में अभी थोड़ी थोड़ी ठंड मतलब पड़ रहा है, तो मतलब इतना ज़्यादा भी अभी ठंड नहीं पड़ा पहले के मुकाबले ना। तो पहले जितना ठंड पड़ता था ना अभी इतना नहीं पड़ता भाई, पता नहीं क्यों। और अभी देख सकते हो दिसंबर का महीना आ चुका है, अभी भी इतना वो भी आ चुका है और अभी इतना ठंड नहीं पड़ा। तो भाई ठंड के बिना मज़ा नहीं आता रात को सोने में। तो फाइनली तुम्हारा भाई पहुंच चुके हैं खोए पे, और अभी देख सकते हो भाई पूरा अंधेरा हो चुका है। और तो अभी भी हम लोग यहाँ पे आए, ठीक है। तो आई होप आप सबको ये वाला जो ब्लॉग है अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, ठीक है। तो आज मैंने सोचा था कि एक आप लोगों को नया वाला ब्लॉग दिखाऊं कि जिस रोड से मैं पहले कभी भी नहीं गया, ठीक है। और आज जिस रोड से मैंने ब्लॉग शूट किया ना भाई, ये मेरा पहला ब्लॉग होगा और इस वाले रोड से। तो अभी मैं चलता हूँ यहाँ से। और अपना चेन जो है ना भाई, चेन का हालत इतना ख़राब हो चुका है भाई, क्या ही बताऊँ। तो आज का जो ब्लॉग है ना भाई यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। तो अभी मैं जा रहा हूँ घर की तरफ भाई, बहुत ही ज़्यादा ठंड लग रहा है। और भाई तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, ठीक है।